रमज़ान भी अच्छे से गुज़रा होगा आपका। आज मैं बाकी मुर्गियों के साथ चूज़ों को मिक्स छोड़ने वाला हूँ और लेट्स सी कि ये बच्चों को मारते तो नहीं है। नहीं जी, इनको भी मैंने ओपन कर दिए और कोशिश मेरी ये है कि इनको उस तरफ धूप वाली साइड पे लेके जाया जाए ताकि इन बच्चों को भी धूप लगे और मिल के ये लोग सारे खाना खाएं। ये जी बता रही है कि भाई दूर रहो मेरे से, वरना तो नताइज की जिम्मेदार मैं नहीं होंगी। बच्चों को मारना शुरू हो गई हैं दूसरी मुर्गियाँ। इनका मेरे ख्याल से इस पॉइंट पे आपस में मिक्स होना शायद ठीक नहीं है। मेरे कंसर्न्स ठीक थे। चलें भी कोई भी रोटी लाते हैं इनके लिए, बाकी भी खा लेंगे, ये भी खा लेंगे। चीलों की तादाद बढ़ती ही जा रही है। अब ये चूज़े मैं इस तरफ लाना चाह रहा हूँ, लेकिन इधर चील इतने सारे रेडी खड़े हुए। अब लेके तो आओ चूज़ों को। तो भी कोई भी रोटी से शुरू करते हैं, उनको डालते हैं भी कोई भी रोटी कि ये बच्चों को खिलाएं। बारीक मैंने कर दी है कि बच्चे बड़ा पीस खा नहीं पाएंगे, मुर्गी को इनके लिए तोड़ना पड़ेगा इसको। बाकी भी उम्मीदवार खड़े, और ये जो दूसरे चूज़े हैं ना, उन चूज़ों को तो बिल्कुल पास नहीं आने देती ना। अभी भी वो बड़े चूज़े हैं वो पास आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन नहीं, सीधा मार के भगाया उसको। बस अट्रैक्शन देखें कि आपके पास जो ना हो उसकी अट्रैक्शन ही अलग होती है। अब इनको इस कमरे में, हालांकि बाकी बंद थे, वो बाहर आना चाह रहे थे, उनके लिए बाहर की ज़िंदगी अट्रैक्टिव है, और ये अंदर जाना चाह रहे हैं, उनके लिए अंदर की ज़िंदगी अट्रैक्टिव है। इस कुड़क मुर्गी को भी अंदर ही डाल दिया था मैंने, और दरवाज़ा मैं वो खोल के छोड़ के गया था, लेकिन अच्छा है आज शायद नहीं उतरी, अंदर ही खाए तो ज़्यादा बेहतर है। जिस मुर्गी की कल पिटाई हुई थी उसकी जोड़ियाँ जुड़वा बहन आई हुई है, इसकी भी पिटाई हो जानी है। ये जी चूज़े बड़े प्लेग्राउंड में जा रहे हैं। फिलहाल तो परेशानी लग रही है, लेकिन उम्मीद है इनकी परेशानियाँ आहिस्ते आहिस्ते दूर हो जाएगी। लेके चलते हैं इनको ज़रा और इस तरफ ताकि धूप लगे इनको। ये देखें जी, चूज़े के पर
नोचे, वो अपने बच्चों को खिला रही है। बेचारे चूजे इसके सामने तो बहुत ही बुरे हाल में है ना, बाकियों के सामने तो चलो फिर सिर्फ थोड़ी बहुत पिटाई होती है, लेकिन ये वाली मुर्गी तो बहुत बुरी तरह मारती है बड़े चूज़ों को। डर के मारे जो है ना सारे अंदर बंद हो गए हैं, बाहर निकलने से डरेंगे। ये भी दूसरी मुर्गी को पीटा है, कल भी इसको पीटा था इसने। इससे बहुत वाज़ेह है कि कंपैटिबिलिटी इश्यूज बहुत सारे हैं। सो हम बड़े चूज़े, छोटे चूज़े, डिफरेंट मुर्गियाँ वो इकट्ठे ज़रा मुश्किल से ही एडजस्ट होते हैं, वो अलग अलग ही रखना पड़ता है। जैसे मैं रोज़ाना अलग अलग ही रखता हूँ, आज सिर्फ मिक्स करने की कोशिश की मैंने, लेकिन वो उस तरह सक्सेसफुल नहीं रहा। ये सारों की पिटाई ही हो रही है इस इसके बाद देंगे। ये तो फोकस्ड है चीज़ों पे और बड़ों पे। सांप को चेक करें, ये ले फिर रहे हैं, ये अलग नहीं लगे। माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है सारे हेल्दी हैं। कोई मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इनमें कोई बीमारी या कोई ऐसा इशू नहीं नज़र आ रहा। अल्लाह बचाए रखे इसी तरह। माशाल्लाह इन चीज़ों की ये उछल कूद जो है ना ये बड़ी प्यारी लगती है। भागना, दौड़ना, पर फैलाना बड़ा मज़े का। वापस ये अपने कमरे की तरफ आ गए। कमरा जो है वो ऑलरेडी ऑक्युपाइड है। मैंने भी एक्चुअली मुर्गियों को उधर से हटाया इस वजह से नहीं, मैंने कहा कोई अगर उसमें कीड़ा कोई या कोई ऐसी चीज़ है जिस तिनकों में ये रह रही, वो ये बाकी मुर्गियाँ जो हैं वो उसमें से साफ़ कर दूँ, तो फिर ये इनके लिए भी हेल्दी रहेगा, उनके लिए भी। ये जी मुर्गी अपनी जगह वापस लेते हुए माशाल्लाह सारों को भगाया है। इवन के मुर्गे को भी उसने कहा कि भाई साहब साइड पे माशाल्लाह।
कड़क मुर्गी बड़ा बर्दाश्त कर रही है कि इस लाल मुर्गी को कुछ नहीं कह रही। इस लाल मुर्गी ने बहुत ज़्यादा मारा है अभी इसके बच्चों को। प्यास कर रही है। सुनील भी नीचे दरवाजे कर रहे हैं। पिंजरा मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा इस तरफ मूव कर दूँ, क्योंकि अभी जिस साइड पे है वो एरिया मुझे ज़रा गीला लग रहा है। इस तरफ आएगा तो ड्राई एरिया हो जाएगा, चीज़ों के लिए बेहतर रहेगा। तो ये मैंने थोड़ा सा इधर से मूव कर दिया, लेकिन मेरा ख्याल है कि सिर्फ इससे नहीं बनेगा काम। इस सारी चीज़ों को इसमें से बाहर निकालना ही पड़ेगा। तो सारा कुछ हम निकाल लेते हैं बाहर, और अंदर जो है ना वो डिटेल सफाई कर देते हैं। आ जाओ जी बाहर। जी सफाई हो गई है, आप देख सकते हैं अंदर भी बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया है। इंशाल्लाह ये ड्राई भी हो जाएगा, बहुत बेहतर हो जाएगा इनके लिए। ये जी स्पेशल ट्रीट इनके लिए आ गई है मेरे पास। इनको ये स्पेशल ट्रीट भी देते हैं। उबले हुए चावल इनको बड़े पसंद है। रमज़ान में तो इनकी फुल चांदी हुई भी है, मज़े मज़े के खाने इनको मिल रहे हैं। अंदर भी मज़ीद ट्रीट डाल दी है। पानी भी इनको रख देंगे और फिर मेरे ख्याल से वीडियो इनकी एंड करेंगे, ताकि वीडियो लंबी ना हो, आप भी एंटरटेन हो और वीडियो भी आप कंप्लीट देख सकें। स्पेशल ट्रीट इनको भी थोड़ी सी दे देते हैं, बाकियों को दे दी हमने। एंजॉय कर लें। वाला अलग थलग रहेगा, सारी चीज़ें मिस कर देते हैं। खैर इसका भी दिन आएगा। पानी भी ला दिए, बिना तो हो ही गया था, लेकिन पानी रह गया था। पानी भी बड़े एंजॉय करके पिएंगे। दोस्तों आपको मेरी सारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें,
बेल आइकन भी दबा लें ताकि सारी नई वीडियोस आपके पास आती रहें। और डेली वीडियोस मैं कर रहा हूँ आजकल, तो आपकी अप्रिसिएशन मिलेगी तो मैं इंशाल्लाह ऐसी वीडियोस भी आपसे शेयर करता रहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।